क्या करना है, हर 2 दिन 3 दिन के अंदर क्या है, पानी का छिड़काव करते रहना है। पानी का छिड़काव आपको इसलिए करना है कि गोबर अच्छी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो आपका जो केचुआ होगा उसके मरने की संभावना 1% भी नहीं बचेगी। यानी कि बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं कि गोबर को ठंडा नहीं करते हैं और इसको सीधा बेड में डाल देते हैं, जिससे उनके केचुए के मरने की संभावना ज्यादा रहती है और बहुत सारे किसान भाई के केचुए भी मर जाते हैं। तो आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि गोबर को फैला देना है और आपको क्या करना है, हर 2 दिन 3 दिन के अंदर पानी का छिड़काव करते रहना है, जिससे गोबर अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। तो चलिए